आइलैंडर्स के लिए एक खुशखबरी। अब सर्जरीज के लिए नहीं जाना पड़ेगा, आप लोगों को आइलैंड से बाहर नहीं करना पड़ेगा जरूरत से ज्यादा पैसे खर्च, क्योंकि अब अपोलो क्लिनिक 11 चरमा में आ चुका है मॉड्यूलर ओटी और आईसीयू फैसिलिटीज, जहां पर सारी सर्जरीज एंड ट्रीटमेंट अवेलेबल हैं। अब सर्जरीज के लिए पोर्ट ब्लेयर और चेन्नई के डॉक्टर्स रहेंगे आपके लिए, तो फिर घर से इतनी दूर क्यों जाए? It's a timeless phrase which says health is wealth, which emphasizes that health is the most valuable and indispensable asset one can possess. So in today's fast-paced and stressful world, prioritizing health and wellness is crucial for maintaining physical, mental and emotional well-being. And nutrition is the cornerstone of health and plays a vital role in maintaining overall health and wellness. A balanced diet fuels bodily processes, supports immune function and mitigates chronic disease risk. So making it a vital component of healthcare and wellness strategies. So in this pretext, the Department of Industries in association with Andaman and Nicobar Islands Institute of Medical Science and startups, Mrs. Aquatropics Limited and other startups, we have actually organized this event to promote health and wellness through innovation. And I would like to welcome all the guests and dignitaries today. I would welcome Shri Ajit Anand, Deputy Director of Industries. So welcome, sir, to this event. Thank you for being a part of this inaugural session. Thank you. And we are really humbled to have Dr. Amrita Barwa, Assistant Professor from Department of Community Medicine. Welcome, ma'am. We are really humbled. Welcome to this event. And ma'am is actually followed by two JRs, I was saying, from NMS. Welcome to this event as speakers. And we have Dr. Pooja from Krishi Vigyan Kendra. She's speaking on nutrition and balanced diet during the technical session. We'll be also having a session on nutrition and balanced diet and seafood diet from NIOT, National Institute of Ocean Technology. So Dr. Scientist will be soon joining us. This is actually a small press of the program. And on behalf of the Department of Industries, I would also like to welcome all the students. We are really happy to see young faces over here, especially from NMS. We have PG students from this Pondicherry University, PG students from Marine Biology. Yes, welcome to this event. And I would like to thank the HODs over there for deputing all the bright students for this event. Then we have students from JNIRM, Home Science Department especially, for this event. So we have very young faces, future entrepreneurs for this event. Welcome to this event. We'll start the program. I would request Dr. Amrita Barwa, this assistant professor from NMS, to just address a few words on this occasion. Dr. Amrita Barwa.
Good morning to one and all present here. Yes, good morning. I hope you find today's session very interesting and you take away some good points from today's session. As we are here from ANIMS, I am Dr. Amrita and I am accompanied by our team from ANIMS today, which consists of JR's Dr. Darshika and Dr. Akansha, and also MBP students from the 2022 batch, and also our interns from Community Medicine Department. So thank you all, our team, for joining us today. And apart from that, thank you to all the other participants of this gathering who have come here today to attend this beautiful event. And I also thank the Directorate of Industries and Ajit Anand sir for coming here and creating this beautiful location. Also the startup, Mr. Vinod, who has been constantly collaborating with us, and Sunita Madam, who has been regularly in touch with us to collaborate for the event. So I hope this becomes a grand success and we are able to impart wonderful knowledge and beautiful insight on nutrition today. So basically our session today is about importance of nutrition and what is the role of nutrition in different stages of life and how is it related to different diseases. Since we belong to the Department of Community Medicine, it is also known as Preventive and Social Medicine. So we are the flag bearers basically of preventing the disease. We always say that prevention is better than cure. And what better way to prevent any kind of disease than focusing on the nutritional aspect of all the diseases. Isn't it? Yes or no? Yes. So today we will be focusing on how important nutrition is for various diseases and also for preventing these diseases at an early stage of life. Okay? I hope today's session would be useful and you will be able to take home some very insightful message from the entire event today. Thank you everyone and hopefully we have a better interaction in the technical session which is coming forward. We are really looking forward for the technical session. We'll be taken by NN's exclusive session on nutrition, lifestyle management and diseases related to lifestyle management. And I now request Shri Ajit Anand, Deputy Director, Industries, to say a few words of motivation on this day. Thank you so much, sir. Potential
we have a outside environment, the environment condition to the environment, where we can explore more industries, explore more eco-friendly industries. We should thankful to the government of India and the association to preserve the ecosystem of the island. If you walk our doorway, the Supreme Court has restricted many of the things that saved our island. Before that, mining was going on indiscriminately and all the rivers are being exported from the island. So I was also a member of the committee when we visited the extraction plants in the forest. And it is surprising to see that we were हमारे जंगल जंगल दिखते हैं लेकिन वहाँ नेक्स्ट 50 से 60 साल में आपके कोई भी कमर्शियल ट्री नहीं सब छोटे छोटे जार जो बड़े तक कर दिए तो ये बहुत ही मतलब बहुत ही सीरियस इसकी वजह से हमारे टूरिज्म बढ़ रहा है ताजा नगर इसको मिलता है इसके अलावा स्ट्रेटेजिकली भी साइलेंस आर इम्पोर्टेंट इकोनॉमिक एक्टिविटी भी बहुत ज़रूरी है उसके साथ में इकोनॉमिक एक्टिविटी बंद करें हम और आप ही करें हम लोग का भी सीनियर अभी आपके हाथ में एकदम हेल्थी ऑल्सो और हेल्थी माइंड कल्चर एंड न्यू आइडिया एक अच्छा आइडिया के लिए एक अच्छा इतना जरूरी है तो स्टार्टअप को मैं बहुत बहुत बताया बहुत कार्यक्रम के लिए बहुत दिनों से हमारे साथ अन्य स्टार्टअप को हमारे पास आगे प्रैक्टिकल शेयर कर रही है ऐसा अपने आइडियाज को मैंने अभी पेटेंट फिट किए हैं तो मैं बहुत धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने पेटेंट किया है तो उसके पास इनोवेशन के साथ उन्होंने लगा रहा और वो हमारे साथ बैठे हुए उन्होंने पेटेंट किया है अपने इनोवेशन में दिया बहुत सारे काफ़ी अच्छे हर ताकत से उम्मीद करता हूँ कि वो ऐसे अपने आइडियाज को आगे बढ़ाए और नमन का नाम आगे स्वागत करता हूँ धन्यवाद करता हूँ कि मेरे साथ में इस यहाँ पर आ रहे और हमारे साथ में इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के लिए थैंक यू And actually, as the sir was saying, we have some few startups also who have been actually part of this event. And the backbone of this event is Mr. Vinod from Aquatropics Limited, and he is working on seafood diet. And the main focus of this program is also linked with seafood diet only. So, on this occasion, I would like to thank Ajitana sir, Deputy Director sir, for raising this event. After this, we would be continuing with the technical session. Thank you so much, sir, for being a part of this event. And we'll continue with the technical session, in which the first session will be taken by NS on the lifestyle management, nutrition, and diseases. So we start with the technical session. Over to NS for the first technical session. Thank you so much. Hello. थोड़ा अटेंशन यहाँ डाइवर्ट करना पड़ेगा आप लोगों को फॉर सम टाइम आई विल नॉट कीप यू बोर्ड आई ट्राई कीपिंग यू ऑल एंटरटेन एंड ऑल्सो गिव यू नॉलेज अबाउट न्यूट्रिशन दिस इज नॉट ओनली फॉर वुमेन दो द टॉपिक रिटन हियर इज रोल ऑफ न्यूट्रिशन एंड डाइट इन द रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप सो प्लीज डोंट मिस्टेक द रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप टू बी प्रेगनेंट वुमेन फर्स्ट ऑफ ऑल रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप इज From 15 to 49 years that I have written, which means जब आप adolescent age group attain कर लेते हो यानी कि आप middle school में चले जाते हो उससे लेकर 49 years के age तक समझ गए आप लोग तो आज के session को शुरू करने से पहले मैं ये बता दूँ कि startups का यहाँ पे क्या रोल है क्योंकि एक बहुत बड़ा gap है knowledge में कम्युनिटी अवेयरनेस में और न्यूट्रिशन के इम्पोर्टेंस के बीच एक बहुत बड़ा गैप है इस गैप को ब्रिज करने के लिए हमें लोगों की ज़रूरत है नॉलेजेबल लोगों की ज़रूरत है जो कि कम्युनिटी में अवेयरनेस स्प्रेड कर सके तो आज जो सेशन ऑर्गेनाइज हो
हुआ है जिसमें स्टार्टअप से कोलैबोरेट किया गया है, जैसे सी एक्टोपिक से मिस्टर विनोद हमारे से कोलैबोरेट कर रहे हैं ऑन बिहाफ ऑफ एनिम्स एंड ऑल्सो विद द डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्रीज. सो दीज पीपल टूगेदर कैन हेल्प इन बिकमिंग अ कनेक्टिंग लिंक, है ना. कोई गैप होगा अगर न्यूट्रिशनल नॉलेज में कम्युनिटी में, तो उसको ब्रिज करने के लिए, उस गैप को ओवरकम करने के लिए हमें ऐसे लोगों की जरूरत है. तो कमेंडेबल जॉब, इनक्रेडिबल जॉब दैट दे आर डूइंग इज लिंकिंग द गैप ऑफ नॉलेज एंड ब्रिजिंग द गैप. सो कंग्रेचुलेशंस टू यू ऑल एंड थैंक यू फॉर कमिंग अप विद दिस इनिशिएटिव. नाउ सेकेंडली लेट अस गो ऑन टू द टॉपिक दैट वी हैव टुडे. Why I have chosen this topic? पहले तो मैं ये बता दूँ आप लोगों को, ये टॉपिक चूज करने का मेरा मेन मकसद ये था क्योंकि रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप में सबसे ज्यादा न्यूट्रिशनल हेल्थ प्रॉब्लम्स देखा जा रहा है हमारे कंट्री में, इंडिया में. जो रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप की लेडीज हैं, क्योंकि आप में से कई सारे लोग हैं, आप कॉलीफ्लावर, कुकुम्बर, एनी काइंड ऑफ ग्रीन वेजिटेबल्स, टोमेटो, कुक्ड कैरट्स, उसमें यू कैन हैव एप्पल, ऑरेंजेस, यू कैन हैव ग्रेप्स, बट काइंडली अवॉइड मैंगो, काइंडली अवॉइड पाइनएप्पल एंड वाटरमेलन, स्पेशली इफ यू आर एन एडिक्ट. And daily में you can go for any low fat yogurt and जो घर में आप दही लेते हैं just put it on. ये तो अगर कुछ food items हैं जिनका glycemic index और glycemic load की एक table है, it is a reliable source. So if you want you can take a picture. These are some breakfast options जिनके साथ में उनका glycemic index और glycemic load है. So if you have a diabetic at home, kindly show them. सेकेंडली ओबेसिटी मैम ने भी कवर किया है आपके लिए, बट ओबेसिटी इज बेसिकली अगर हम जो हमारा बीएमआई है, जैसे कि मैम ने बताया, इट कवर्स द पॉपुलेशन इनटू डिवाइडेड इनटू अ अंडरवेट पर्सन, नॉर्मल, ओवरवेट एंड देन ओबीस. तो जो ये ओवरवेट एंड ओबीस वाली पॉपुलेशन है, ओबीस ऑफ बोथ द टाइप्स, अ कंप्लीट जनरलाइज्ड ओबेसिटी और अ सेंट्रिपेटल और अ एब्डोमिनल ओबेसिटी इज वेरी डेंजरस फॉर हेल्थ एंड इट विल increase the lifestyle chances of lifestyle diseases. Especially in India, Indian Asian population is very much prone to your abdominal obesity, which is even more dangerous than your generalized obesity, which is seen in the Western countries. ये BMI के बारे में है, which ma'am already briefed you about. So, around 25% of Indian population is overweight or obese. अभी जो मैम ने आपको stats दिखाए थे उसमें अंडरमान तो इट इज 38%. सो इट इज क्वाइट हाई एंड इट विल इंक्रीज द चांसेस ऑफ योर टाइप 2 डायबिटीज, गॉल स्टोन्स, हाइपर टेंशन, कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस, अर्थराइटिस, फैटी लिवर. ठीक, सो हाउ टू चूज अ हेल्दी ऑप्शन. बाई नाउ यू शुड बी एबल टू फिगर आउट कि क्या हेल्दी ऑप्शन और क्या हेल्दी डाइट का नोशन चल रहा है. द पॉइंट्स आर वेरी सिमिलर एंड हेल्थ आर रियली इंपॉर्टेंट. सिमिलर कि बैलेंस डाइट विद सफिशिएंट वेजिटेबल्स, मोर पोर्शन ऑफ वेजिटेबल्स यू कैन हैव, प्रैक्टिस पोर्शन कंट्रोल. स्नैक स्मार्ट, व्हाट इज स्नैक स्मार्ट मीन्स, यू शुड इवन इफ यू आर हंग्री, अगर हम लोग एडोलेसेंट ग्रुप का बात करें या फिर हमारे एडोलेसेंट का बात करें, वी कांट हैव जस्ट 3 टाइम्स अ डे एंड हम लोग सोचें कि हम लोग फुलफिल हैं एंड वी आर नॉट हंग्री इन बिटवीन. If you are hungry in between, you should opt for the snack, a smart snack, which could be nutrient dense, like a handful of nuts ho gaya, plain yogurt ho gaya, kuch aapke sauteed vegetables ho gaye, or that the salad ho gaya, and then healthy cooking methods, deep frying, shallow frying, any type of frying involving oil should be avoided. Instead of grilling, baking, steaming, it's a very good option. ये भी ज़्यादा सिंपल जस्ट कि आप क्या क्या कर सकते हैं अपनी लाइफ को ले, अपने फैट इंटेक को लेके. सो प्रेफर मरीन फिशेस लाइक एंड देन उसके बाद मॉडरेट अमाउंट में आपको जो हमारे हेल्दी एसेंशियल फैटी एसिड्स है वो लेनी चाहिए. नमस्ते. नमस्ते. नाम से शुरू करो. मेरा नाम विनोद वर्मा, मैं एक स्टार्टअप है इधर का. हम लोग सी फूड और हेल्थ केयर के बारे में काम कर रहे हैं. एक्चुअली आज एक हम लोग का स्टार्टअप का एक प्रोजेक्ट मतलब लॉन्च कर रहा है. एक्चुअली वो मेन क्या है कि हेल्थ का बारे में हम लोग अंडमान में क्या है कि
मतलब फूड्स के लिए हम लोग मैक्सिमम डिपेंड होता है मेनलैंड का सोर्सेस में, लोकल प्रोडक्शन बहुत कमती रहता है एक्चुअली। इसका पीछे क्या होता है कि हम लोग का हेल्थ में डिफिशेंसीज ज़्यादा रहता है एक्चुअली। मतलब उसका उसका बात क्या है कि पब्लिक का एक माइंडसेट ऐसा है कि हनुमान में नहीं मिलता है करके क्या करते हैं, ज़्यादा ओवर डिपेंडेंसी होता है मेनलैंड का फूड्स के बारे में। अभी हम लोग का स्टार्टअप क्या करता है कि दो चीज़ में हम लोग फोकस कर रहे हैं। मतलब जो अभी एक मैडम ने बोला बैलेंस डाइट के बारे में, बैलेंस डाइट खाने से क्या है कि सब सब अच्छा रहता है, लेकिन ऑलरेडी जो बैलेंस मतलब बैलेंस से बाहर आ गया, मतलब ऑलरेडी जो एक्सेस वेट हो गया, ऑलरेडी जो जो उसका क्रॉनिकल डिजीज मतलब बीपी शुगर और हार्ट डिजीज और जो ऑलरेडी वो आ गए एक्चुअली, वो लोग क्या करते हैं अभी मेडिकल डिपेंडेंस होता है एक्चुअली। अभी वो क्योंकि अल्टरनेटिव सॉल्यूशन नहीं है एक्चुअली आदमी का पास, क्योंकि ये हम लोग का सिस्टम ऐसा बनाया है जो प्रोसेस्ड फूड्स, मतलब हम लोग पहले क्या करता था, हम लोग सभी नेचुरल फूड खाता था जो मतलब खेती में मिलता था वो खाता था और समुद्र में मिलता था वो फिश खाता था। उसमें क्या है कि हेल्थ एक बैलेंस रहता था एक्चुअली। अभी क्या हुआ कि सारा जो प्रोसेस्ड फूड्स आ रहे हैं ना उसका पीछे क्या हो रहा है कि हम लोग का डाइट में बैलेंस ऑलरेडी मतलब 38% लोग का अंडमान में बैलेंस नहीं है, मतलब ओवरवेट हो गया नहीं तो बहुत सारा बीमारी ऑलरेडी आ गया। वो लोग के लिए बैलेंस डाइट देके वो मतलब करने से भी वो लोग नॉर्मल होना बहुत टाइम लग जाएगा। उसमें आप वॉकिंग करो, कुछ भी करो, फिजिकल एक्टिविटी करो, कितना भी करने से आपका वेट कमती नहीं होएगा, आपका डायबिटीज कमती नहीं होएगा। आपका छोटा छोटा चोट लग गया है तो आपका डायबिटीज का पीछे वो बड़ा बीमारी बन जाएगा एक्चुअली। ये सब एक कनेक्टेड है एक्चुअली, इंटर कनेक्टेड डिसीज बोलते हैं एक्चुअली। अभी क्या हुआ कोरोना आने के बाद एक अच्छा एक इनोवेशन मतलब वर्ल्ड वाइड एक चेंज आया एक्चुअली। वो क्या है कि कीटो डाइट और इंटरमिटेंट फास्टिंग, मतलब ये चीज़ क्या है कि आप ऑलरेडी ये सिस्टम में सफर हो रहे हैं वो लोग के लिए आया, अमेरिका से आया एक्चुअली वो सिस्टम। मतलब आपका डाइट चेंज करना है, मतलब आप जो भी खाते हैं एक लिमिटेड टाइम, मतलब उसका क्या है कि मतलब आप सुबह 6 बजे शुरू करके रात 10 बजे से तक खाने से ना आपका जो भी अंदर का जो भी है ना एक्चुअली वो खत्म होने का चांस है ही नहीं एक्चुअली। इसके लिए वो क्या इंटीमेटेड फास्टिंग करके एक फास्टिंग है, मतलब हम लोग इंडियन कल्चर में कि फास्टिंग बहुत नॉर्मल प्रैक्टिस है, लेकिन कि उसका डेली प्रैक्टिस करना है तो इम्पॉसिबल है एक्चुअली फास्टिंग करना। लेकिन उसके लिए एक सिस्टमाइज किया, आप 8 घंटा खाओ, एक विंडो में खाओ, सुबह 10 बजे से 6 बजे के अंदर ही जो भी खाओ, जो जो खाना है एक्चुअली। हेल्थी डाइट में क्या है ना, हम लोग सोचते हैं मतलब ज़्यादा वेजिटेबल खाओ, ज़्यादा ये मीट का वो सब सोचते हैं, लेकिन क्या है कि बैलेंस जो कीटो डाइट ये सब डाइट में क्या बोलते हैं, आप ज़्यादा फैट खाना है। फैट मतलब कहाँ पे मिलता है, हम लोग जो डायरी प्रोडक्ट्स मिलता है ना, घी मिलता है, चीज़ मिलता है, वो सब में ज़्यादा फैट रहता है। फैट रहने से खाने से क्या होएगा, आपका भूख नहीं लगेगा, जब भूख नहीं लगेगा आप हर टाइम जाके खाने का जरूरत ही नहीं है एक्चुअली। वही ये हम लोग जो अभी बात कर रहे हैं कीटो डाइट मतलब एक फैटी डाइट है। उसमें क्या है कि ज़्यादा मछली भी क्या ना, मछली आप हम लोग डेली मिलता है ना, छोटा मोटा मच्छी मतलब तारनी मच्छी, बंगड़ी मच्छी, ये बहुत अच्छा है एक्चुअली हेल्थ के लिए। बड़ा बड़ा मच्छी से हम लोग अंडमान में मिलता है मछली, छोटा मछली में बहुत फायदा है एक्चुअली, उसमें फैट रहते हैं, वो क्या बोलते हैं उसका ओमेगा 3 फैट। ओमेगा 3 फैट जब तक हम लोग बॉडी में नहीं लेते ना एक्चुअली, जो ऑलरेडी प्रोसेस्ड फूड से मिलता है, जो प्रोसेस्ड ऑयल से मिलता है, उसमें ज़्यादा ओमेगा 6 रहता है, उसका बैलेंस करना पड़ता है ओमेगा 3। वो ओमेगा 3 मिलता है हम लोग का फिश में मिलता है, वो अंडमान में बहुत मिलता है एक्चुअली, वो छोटा मछली फैटी फिश मतलब हम लोग का तारनी बोलते हैं एक्चुअली, उसमें बहुत फैट रहता है एक्चुअली। वो हम लोग सोचते हैं बड़ा बड़ा मच्छी खाना नहीं तो चिकन खाने, वो सब सबसे अच्छा है कि मच्छी का ये डाइट में मच्छी खाना का ज़्यादा खाने। और क्या है कि और क्या है कि हम लोग सोचते हैं ये कीटो डाइट सब अमेरिका में इनोवेशन हुआ नहीं तो बाहर कंट्रीज में, ये कुछ नहीं एक्चुअली, ये हम लोग का ये सिस्टम हम लोग का आदिवासी लोग है ना, निकोबारी लोग, अंडमानी लोग, वो लोग 60,000 ईयर्स यही डाइट में जीता है एक्चुअली। हम लोग एक AI टूल्स यूज करके रिसर्च किया था कि अंडमान में जो 60,000 ईयर से जीता है ना एक्चुअली यही डाइट खा के, ज़्यादा से ज़्यादा मच्छी खा के जो वाइल्ड में मिलते हैं ना वो खा के जीता है।
इसमें क्या है कि कीटो डाइट कुछ नहीं, अंडमान में और आइलैंड में होते हैं ना वही कीटो डाइट है। आप खाली उसका पुराना सिस्टम अडेप्ट करने से हम लोग का जो भी, मैं बोलता हूँ एक्चुअली मैं रिसर्च किया, काम किया, आपका 20 किलो वेट एक्सेस होने से भी 30 किलो होने से 3 महीना का अंदर ख़त्म हो जाएगा। और आपका डायबिटीज़ जो प्रॉब्लम है ना, ये एक टैबलेट खाने का जरूरत नहीं, एक हफ्ता का अंदर डायबिटीज़ ख़त्म, लाइफ टाइम जो आपका ये जो डायबिटीज़ बीपी, आपका हार्ट का मेन प्रॉब्लम क्या है कि फैट इंटरनली रहता है, फैट ऑर्गन्स में रहते हैं, नर्व्स में रहते हैं, वो सब खत्म करना, ये सब करना है तो ये डाइट, ये सिस्टम फॉलो करना, उसी का बारे में हम लोग बात कर रहे हैं अभी, उसका एक सिस्टमाइज किया हम लोग। खाली मतलब इसमें फाइव पिलर्स रहते हैं, आपका खाना 70% इन्फ्लुएंस करते हैं, उसका बाद क्या है कि आपका फिजिकल एक्टिविटी भी करना है, मतलब वॉकिंग होने दीजिए, शटल बैडमिंटन कुछ भी हो, एक फिजिकल एक्टिविटी डेली आधा घंटा से ज़्यादा करना है एक्चुअली। और उसका बाद क्या है कि थोड़ा मेडिटेशन, क्योंकि ना आजकल क्या हुआ कि मतलब हार्मोनल डिफिशियंट भी बहुत है एक्चुअली, माइंड में इन्फ्लुएंस ज़्यादा करते हैं, इसलिए हम लोग ये फैट बर्न के लिए एक इनोवेटिव मतलब वॉकिंग सिस्टम भी बनाया, और ये मेडिटेशन भी ऐसा डिवोशनल नहीं, आपका फायदा के लिए, मतलब फैट बर्न होने के लिए, हार्मोन कंट्रोल होने के लिए आप काम करते हैं, आप जाके इतना स्ट्रेस में रहते हैं, वो स्ट्रेस कैसे कमती करना है, इसका मेडिटेशन एक 5 मिनट आप अडेप्ट करना है डेली लाइफ में, वही सिस्टम हम लोग एक कोर्स में 1-3 महीना करना है, क्योंकि जो भी सिस्टम है ना कि हैबिट होना है, मतलब अभी आज एक वर्कशॉप किया, बाद में एक 10 दिन फॉलो किया, उसका बाद वो छोड़ दिया तो फायदा नहीं रहता, उसमें हैबिट होना है आपका लाइफ में। इसी के लिए आइलैंड डाइट बोल के हम लोग एक सिस्टम बनाया, वो उसमें क्या है कि आपका ये एकदम नेचुरल है, वो कोई सप्लीमेंट का कोई जरूरत नहीं, मार्केट में आजकल क्या हुआ ये भी बिजनेस करने का कोशिश कर रहे हैं लोग, कुछ कुछ पाउडर्स बनाते हैं, कुछ कुछ सप्लीमेंट लेके आ रहे हैं, वो सबका कोई जरूरत नहीं, ये आपका घर में आपका खाली अवेयरनेस ले लीजिए, उसी से आप क्यूर कर सकते हैं सारा चीज़ का, ये आइलैंड डाइट का सिस्टम है, हम लोग वही उसका बारे में थोड़ा अवेयरनेस लेके आएगा, थोड़ा ट्रेनिंग प्रोग्राम्स भी बनाएगा और थोड़ा प्रमोट भी करेगा, क्योंकि अंडमान में हेल्थ टूरिज्म का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है फ्यूचर में, क्योंकि मैं बोला ना जो आदिवासी लोग जो आइलैंड में रहते ना दूर दूर में, वो लोग के लिए एक रास्ता बना सकते, क्योंकि एक टूरिस्ट लेके आके उस उधर रहेंगे, थाईलैंड में वही हो रहे हैं, बाहर कंट्रीज में वही हो रहे हैं, बाहर से आके आप ये आदिवासी का ये इसी का घर में रहिए थोड़ा टाइम और वो खाना खा लीजिए, वो एक हेल्थ टूरिज्म खोल सकता है इधर एक्चुअली। और हम लोग उसी में रिसर्च कर रहे हैं, उसी के लिए डॉक्टर्स का मदद भी लेते हैं, क्योंकि अभी माई बोलने से क्या है कि साइंटिफिक एविडेंस नहीं रहता, इसलिए डॉक्टर क्या है कि बोलता है कि वो भी वही बोलता है, लेकिन वो क्या है कि लार्ज स्केल में उससे एक मेडिकल से नहीं होएगा, ये क्या है कि पब्लिक का पार्टिसिपेशन चाहिए, पब्लिक से आना है लाइफ चेंजेस। अभी आप टीवी में जाने से बहुत सारे लोग सभी प्रोडक्ट्स में सभी अच्छा ही बोलेगा एक्चुअली, लेकिन एक्चुअली जो होता है एक्चुअली प्रोसेस फूड में वो नहीं रहता, वो खाली मार्केटिंग के लिए सभी बोलते हैं, सब में सभी हैं एक्चुअली, लेकिन हम लोग का मालूम होना है, मालूम होने के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम हम लोग एक साइंटिफिक तरीके में जो चीज़ खाने से आपका इमीडिएट रिजल्ट, मैं बोलता है ना एक हफ्ता में आप 3 किलो वेट कमती हो जाएगा, 3 किलो वेट कुछ नहीं करना, खाली मच्छी खाना है ये टाइम में खाना है, और उससे अच्छा क्या है एक्चुअली, आप कोई मेडिसिन खाने का कोई ज़रूरत ही नहीं एक्चुअली, आपका पहले डायबिटीज़ रिवर्स हो गई तो इतना साल भर मेडिसिन लेने का क्या ज़रूरत है। अब देखिए कोरोना आ गया 2020 में, कितना आदमी मरा एक्चुअली, क्यों मरा मैं आपका जानता है, अमेरिका में ज़्यादा मरा, इंडिया में भी जो मरा ना एक्चुअली जो जिसका पास इम्यूनिटी कमती है, मतलब जो मोटा हो गया आपका मतलब एनर्जी नहीं है, वो लोग ही मरा एक्चुअली। अभी ये चीज़ कभी भी आ सकता है एक्चुअली, अभी वर्ल्ड में कोई किसी का गारंटी नहीं एक्चुअली, हेल्थ आप अच्छा रखना है, इम्यूनिटी अच्छा रखना है, रखने से क्या है कि ये आपका लाइफ टाइम के लिए, अब अभी ये आने के बाद एक रिसर्च किया था, ह्यूमन का लाइफ टाइम अभी 120 ईयर्स बढ़ने वाला है एक्चुअली, हम लोग जो प्लानिट में अभी है ना हम लोग 100 साल नहीं 120 ईयर्स जी सकते हैं, खाली क्या है कि आपका हेल्थ का ठीक रखना है एक्चुअली। अभी ऑलरेडी आपको आउट ऑफ शेप हो गया तो वो मतलब फायदा है, लेकिन आपका सुविधा नहीं है ना, इसी के लिए क्या बोलता है कि एक सिस्टमेटिक ऑर्गेनाइजेशन एक्चुअली, ये जो बाहर का मार्केटिंग से बाहर आ सकते हैं, आप चूज कर सकते हैं, अंडमान में सभी मिलते हैं, मेनलैंड का कोई डिपेंडेंस का जरूरत ही नहीं है एक्चुअली, हम लोग वही बोलने चाहते हैं एक्चुअली ये प्रोग्राम में। सबसे पहले आप जी अपना नाम बताए। नमस्कार, मेरा नाम मोर है और हम स्टेट आइलैंड से बिलोंग करते हैं। जी, आप स्टेट आइलैंड से मोर जी बिलोंग करते हैं, ये जो प्रोग्राम इस वक्त है
बैलेंस जो न्यूट्रिशन डाइट वगैरह है जो इस वक्त में चल रहा है जी, इस पे आपका क्या कहना है? और आप लोगों के आदिवासी समाज में जी खान पान जो है इसकी पद्धति क्या है? जी हमारा नाना जो था वो हमेशा हमें बोलते थे कि ये खाने से हम लोग थोड़ा फिट रहेगा, मतलब जैसे कि कोकोनट के अंदर, मतलब ये नारियल के अंदर एक फूल रहता है वो खाने बोलते थे, और ये केला लींबू सब हमें खाने बोलते थे, और डाइटिंग में मतलब फिश भी खाते थे हम लोग, केकड़ा भी खाते थे एंड टर्टल्स मतलब कछुआ भी हम लोग खाते हैं, और इस तरह बहुत कुछ है खाते हम लोग, लेकिन तो डाइट में रहते हैं, ऐसे बाहर का चीज ज़्यादा खाने में नहीं किया। ज़्यादा सी फूड का इस्तेमाल होता है जी, प्रकृति से मिलता है जी, क्योंकि हम लोग का यही नेचर है हम लोग का, जैसे कि हम लोग का कछुआ खाना, फिश खाना, केकड़ा खाना, बहुत कुछ है इस तरह का, नारियल वगैरह, नारियल मेरी लैब में, क्योंकि सर ने जैसा बोला कि यहाँ का जो ओरिजिन, जो यहाँ का लोकल का जो फूड है जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट करते हैं, तो आप डेली लाइफ में किस तरह का आप फूड इंटेक करते हैं? डेली लाइफ मतलब डेली आप क्या करते हैं? हम लोग आइलैंड में मतलब खेती वगैरह करते हैं, लेकिन हम लोग खुद का जो ये है हम लोग वही खाते हैं, मतलब कुछ ज़्यादा बाहर का चीज़ नहीं खाते हैं, जैसे कि हम लोग राइस तो खाते हैं, लेकिन राइस के साथ थोड़ा फिश खाते हैं, नहीं तो कछुआ खाते हैं, नहीं तो कुछ सब्जी आइटम जैसा खाते हैं। तो मैक्सिमम लोकली जो फूड भी अवेलेबल है उसको खाने से ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट रहा है, जैसे सर ने बोला कि बोला वही बोला था कि जो मेनली जो लोकल जो फूड जो लोकल में जो उगाया जाता है उसको खाने से सबसे ज़्यादा बेनिफिट रहता है करके, तो इसीलिए आपका जो हेल्थ जो है वो बेटर रहता है जी। सर एक और सवाल था, जैसा आपकी जो कमेटी जो फूड खाती है तो आप लोग ज़्यादा बॉयल करके फूड प्रेफर करते हैं या फिर आप लोग जैसे नॉर्मल फूड फ्राई करके खाते हैं, वैसा ऑयल में फ्राई करके खाते हैं, मसाले वगैरह डालते हैं? नहीं, पहले ज़माने में हम लोग मसाला बिल्कुल यूज़ नहीं करते, मतलब अभी भी ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं, मसाला ऑयल वो सब ज़्यादा यूज़ नहीं करते, बस मतलब वही उबाल के जैसा खाते हैं उसी तरह। अभी आपका ये रेशन कब से मिलता है? जी सर, रेशन बिना रेशन आप क्या करते? मैं पहले जब राशन नहीं मिलता था तो हम लोग एक्चुअली जो हम लोग आइलैंड में जो खाने बस वही खाते थे, जब हम लोग को राशन नहीं मिलता था। आखिरी आपके समाज में लंबी उम्र तक जिया ऐसे व्यक्ति कितने साल होते हैं? जी अभी एक जन है जो मेरा नाम है, जो एज है, और मेरे एक दादी भी है, एज है आई थिंक सो वही 97 आई थिंक सो, क्योंकि बहुत पुराना टाइम है, एवरेज एज जो है वो काफ़ी लंबा होता है जी, मतलब ब्रिटिश टाइम से नाना दादी लोग अभी भी है, अभी भी जी। तो इसको आप लोग मानते हो कि वो नेचुरल फूड है? जी हम लोग वही मानते हैं, नेचुरल जो फूड है वही जी जी। बहुत कम से रिसोर्सेस में लोग जीते हैं, उनके पास तो हाँ राशन मसाले पहुँचाते रहता है, हेल्दी रहते हैं, इतना स्ट्रॉन्ग। मैं डॉक्टर अमृता वर्मा हूँ, असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी मेडिसिन एनएमसी से, और आज हम यहाँ पर इनवाइट किए गए हैं बाय डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्रीज एंड बाय द स्टार्टअप्स, स्पेशली सी एक्वाट्रॉपिक्स। So they have called us to educate the people and educate the participants on importance of nutrition. Nutrition का क्या role है आपके day to day life में, dietary awareness के बारे में prevent करने के लिए बहुत सारे lifestyle diseases को, और reproductive age group में जो औरतें 15 से 49 years के age group में आती हैं उनके अंदर क्या क्या nutritional problems है और उसको कैसे prevent किया जा सकता है। सो उसमें डाइट का क्या रोल है और ये स्टार्टअप्स कैसे हेल्प कर सकते हैं हमें। बेसिकली स्टार्टअप्स हमारे बहुत मददगार हो सकते हैं क्योंकि ये गैप को ब्रिज करने में हमारा हेल्प कर सकते हैं। जितने भी इम्पोर्टेंस ऑफ न्यूट्रिशन और लैक ऑफ अवेयरनेस है, इसमें जो गैप हो रहा है इसको ब्रिज करने के लिए इनका बहुत योगदान हो सकता है हमारे लिए। साथ में जो आज हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं उनको हमने बताया कि न्यूट्रिशन का महत्व क्या है। बेसिकली साइंस ऑफ फूड होता है न्यूट्रिशन, और उसका हमारे सेहत के साथ क्या संबंध है उसी को हम न्यूट्रिशन में इंक्लूड करते हैं।
और सबसे बेहतरीन चीज ये है कि हमारे पार्टिसिपेंट्स बहुत एंथुजियास्टिकली उन्होंने आज पार्टिसिपेट किया, कई सारे डाउट्स पूछे, कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में जानकारी हासिल की, और हमें बहुत अच्छा लगा कि हम उनको एजुकेट कर पाए कि जितनी डिजीजेस हैं जो कि न्यूट्रिशन से संबंधित है उनका आपके लाइफस्टाइल पे क्या प्रभाव पड़ता है और उनको आप कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ न्यूट्रिशन। और साथ ही साथ उन्हें हम लोगों ने राष्ट्रीय पोषण माह के बारे में बताया जो सितंबर के महीने में ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें कि हर साल बताया जाता है कि न्यूट्रिशनली बेनिफिट चीज़ें जो होती हैं जितने भी खान पान के आइटम हैं उनको इस्तेमाल करके, जैसे लास्ट ईयर 23 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स डिक्लेयर किया गया था और मिलेट्स के इंपॉर्टेंस को बताया गया कि डाइट में आप मिलेट्स को इंक्लूड करते हैं तो क्या क्या चीज़ों से आपको बेनिफिट मिल सकता है और आपको कौन कौन, जैसे कैल्शियम में बहुत हाई होता है रागी, ठीक उसी प्रकार फाइबर में बहुत हाई होता है, प्रोटीन की मात्रा अच्छी होती है उसमें, और जो हमारे एनीमिया है आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया जो कि रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप में बहुत प्रेवलेंट है उसको प्रिवेंट करने के लिए हम क्या खान पान का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि हमारे मैक्सिमम पार्टिसिपेंट्स उसी एज ग्रुप में हैं। आज जो हमारे बीच उपस्थित हैं वो सारे 15-49 ईयर्स के बीच के पार्टिसिपेंट्स हैं और उनको बताया हमने कि कैसे आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, फॉलिक एसिड डेफिशिएंसी, कैल्शियम डेफिशिएंसी, विटामिन डी डेफिशिएंसी, आयोडीन डेफिशिएंसी, अंडरवेट, ओवरवेट, ये सारी चीज़ों के बारे में हमने डिटेल में डिस्कशन किया, उनको ऐसी चीज़ों के बारे में खान पान के बारे में एजुकेट किया और अवेयरनेस फैलाई उन लोगों में कि क्या क्या चीज़ें आप खा सकते हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, अपने डाइट में एक बैलेंस डाइट कैसे इंक्लूड कर सकते हैं, ऐसे जैसे कुपोषण को प्रिवेंट करने के लिए आप एक प्रॉपर पोषक तत्व का प्रयोग करें और उसको रेगुलर बेसिस पे कंज्यूम करें ताकि आपको आने वाले समय में कोई ऐसी बीमारी ना हो जिसको अभी रोकथाम किया जा सकता है। हम हमेशा कहते हैं ना प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, वो हमारे सब्जेक्ट का बहुत ही इंपॉर्टेंट स्लोगन है, हमारा मेन मकसद यही है, हमारा मेन उद्देश्य यही है कि हम डिजीज होने से पहले उसको रोकें, और इसीलिए न्यूट्रिशन के बारे में अवेयरनेस उत्पन्न करना इतना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप एक अच्छा खाना खाएंगे, एक पोषक तत्वों से भरा हुआ खाना खाएंगे, एक पौष्टिक आहार लेंगे तो आने वाले समय में जितनी भी बीमारियां, चाहे वो डायबिटीज़ हो, हाइपरटेंशन हो, कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस हो, आयोडीन डिफिशियंसी हो, आयरन डिफिशियंसी हो, कैल्शियम, विटामिन डी, विटामिन, जितने भी प्रॉब्लम्स हैं जो डाइट से हमारी शुरुआत होती है, एक प्रॉपर डाइट लेने से उसको हम जल्द से जल्द रोकथाम कर सकते हैं या उसको शुरू होने से भी बचा सकते हैं। इसीलिए आज का प्रोग्राम हमने ऑर्गेनाइज किया, हमने साथ में मिलकर डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्रीज और स्टार्टअप्स के साथ मिलकर हमने ये पहल की ताकि ये जो है बच्चे जो हमारे आने का फ्यूचर है, कल का फ्यूचर, बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ टुमारोस सोसाइटी, इन लोगों में अवेयरनेस जनरेट हो सके। यू आर टॉकिंग अबाउट द डायबिटिक रिवर्सल, इज देयर अ पॉसिबिलिटी ऑफ रिवर्सिंग इट एट एन अर्ली एज व्हेन यू स्टार्ट टेकिंग केयर ऑफ योर डाइट। देखिए डायबिटीज का ना बहुत सारा कारण होता है, एक तो लाइफस्टाइल होता है आपका, आप कैसा खान पान करते हैं, आप फिजिकल एक्टिविटी कितना करते हैं, आपका डे टू डे रूटीन कैसा है, वो बहुत मैटर करता है। साथ ही जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन होता है, जिनके फैमिली में पेरेंट्स को होता है, जैसे माता पिता को डायबिटीज है या आपके सिबलिंग्स को डायबिटीज है, तो ज्यादा चांसेस होते हैं कि ऐसे लोगों को डायबिटीज हो। तो ऐसे लोगों को पहले से ही सावधान होना चाहिए। 30 ईयर्स का एज हम कट ऑफ देते हैं आजकल एनसीडी स्क्रीनिंग के लिए, 30 साल की उम्र से आपको स्टार्ट कर देना चाहिए रेगुलरली अपना चेकअप भी कराना और अपने डाइट को प्रॉपरली मेंटेन करना। जैसे आप कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम रखें अपने डाइट में, प्रोटीन की मात्रा ज्यादा रखें, मीठे चीजों का कम सेवन करें, फिजिकल एक्टिविटी ज्यादा करें, तो हो सकता है कि आपको आगे चलकर डायबिटीज हो ड्यू टू जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन, लेकिन सिवियरिटी कम होगी उसकी। आपका डायबिटीज का जो स्टार्ट होगा, जो इनिशिएशन होगा, वो लेट से होगा। अगर आप ये सब चीजें फॉलो नहीं करेंगे तो हो सकता है आपको अर्ली एज में डायबिटीज हो और आपको डायबिटीज अनकंट्रोलेबल हो। तो अगर आप ये सारी चीजें फॉलो करते हैं तो वो लेट होता है या तो नहीं होता है, अगर इफ यू आर गुड इनफ इन योर रूटीन, इफ यू आर वेरी रेगुलर विद योर डाइट एंड डिसिप्लिन, देन मे बी इट वोंट अराइज एट ऑल। सब अच्छे हैं, सब बढ़िया से करिए। हम लोग बहुत हैप्पी है, खुशी है।